है बयाला यही में पड़ गया का भीमे में पड़ गया का बयाला इनके में बयाल है ना। हाँ वही तो। हाँ ये में भीमे में पड़ गया का नीचे भीम के सांस ही थोड़ा हाँ तो अंदर ही अंदर घुस जाएंगे ना। अरे मसाला भाजी तो कहाँ से मसाला पड़ भीम के टरे भीमे तक तो मसाला भारी है। हाँ तो जब ऊपर से जाम हो जाए तो कहाँ से निकले? जाम हो जाए तो कहाँ से पड़ेगा? नहीं मोर मतलब कहा कि नीचे बयाला हुई है कि नीचे भीम के नीचे हुई उनके घर में लागी, उनके घर में लागी। हाँ तो कहे तो सांस पैबे करी नहीं बगल में दीवार उठी ना अपन। दीवार से मतलब सांस ही कहता ही ना। अब ऊपर भर जाए है